अस्सलाम वालेकुम यूट्यूबर्स, के हाल चाल ना सबके। आज जिस बाइक का रिव्यू हम आपके लिए लेके आए हैं वो कावासाकी Z1000 है और ये 2013 मॉडल है। सबसे पहले इसकी डिस्प्लेसमेंट की बात की जाए तो ये 1000 सीसी बाइक कैटेगरी में आती है। इंजन टाइप की बात की जाए तो ये इनलाइन 4 स्ट्रोक बाइक है। इसके 4 सिलेंडर होते हैं तो इसलिए इसे इनलाइन 4 सिलेंडर बाइक कहा जाता है। पावर की बात की जाए तो ये 136 हॉर्स पावर प्रोड्यूस करती है। और कूलिंग की बात की जाए तो ये लिक्विड कूल इंजन है इसका। अब अगर हम इसके फ्रंट टायर प्रोफाइल की बात की जाए तो 120/70 है और उसके साथ हमें मिलते हैं ड्यूल डिस्क ब्रेक। अगर रियर टायर की बात की जाए तो 190/50 है विद सिंगल डिस्क ब्रेक।